बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कायदे मुल मुकाम वाले शान हज़रत इमरान ख़ान साहब आपका ताज़ा ताज़ा जो है एहतजाज और लॉन्ग मार्च ख़त्म हुआ और आपने नेक्स्ट जो है वो छः दिन का अल्टीमेटम और छः दिन की तारीख़ दे दी कि क्योंकि छः दिन बाद अगर इलेक्शंस का आपनेलान ना किया तो मैं दोबारा जो है वो पूरी कु्वत और तैयारी के साथ वो मैदान अमल में उतरूँगा और एहतजाज करूँगा कायदे कौमी यूथ की एहतजाज की बड़ी पुरानी तारीख है 2014 में भी आपने 126 दिन का धरना देखा और वैसे भी वक्ता फ़ोवता आप जो है वो शोज़ जो हैं वो देखते रहे जल से जुलूस आप जो है वो मुशाह करते रहे हमारे यहाँ जो है एक ये जुमला बहुत आम बोला जाता है कि पुरमन एहत हमारा आइनी और जमहूरी हक़ है और बिलाशुबा ये आइन पाकिस्तान में दर्ज है और इसको जो है वो हर सियासी जमात हर महबी जमात इसको जो है वो अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करती है अब कायदे कौमी यूथ जब हुकूमत में थे तो इसी बुनियादी हक को इस्तेमाल करते हुए तहरीक लब्बैक और मुख्तलिफ जो है वो इस नर्सें डॉक्टर पैरामेडिक स्टाफ वो जो है एहत कर रहे थे तो कायद कौमी यूथ ने पूरी कुत पूरी ताकत और रियाती मशीनरी को जो है वो उनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया तब जब ये पावर में होते हैं तो ये भूल जाते हैं कि इनके कुछ फ़राज़ भी हैं लेकिन जब ये अपोज़िशन में होते हैं तो इनको अपने हक़क़ याद आ जाते हैं कि जी हमारा आईनी हक़ है कि हम पुरामन एहतजाज करें अब एहताज पाकिस्तान में जो है वो पूरा अमन रहता नहीं है ये एहत लाजमी जो है ये वॉइलेंस की तरफ चला जाता है क्योंकि यहाँ पे एहतजाज रिकॉर्ड करवाना मकसद नहीं होता इनका मकसद होता है कि हुकूमत को जो है वो घुटनों पे लाया जाए और अपने जायज़ नाजायज़ मुतालबात उनको तस्लीम करवाया जाए ये जो है वो इनका मिशन और मकसद होता है आईने पाकिस्तान में बिलाशुबा दर्ज है मैं हाथ जोड़ के जो है वो अर्ज़ करूँगा कि आईने पाकिस्तान में हमने दर्ज कर दिया क्योंकि हमारे यहाँ जो है जमहूरीत ये पार्लिमानी डेमोक्रेटिक जो है वो हमारे यहाँ डेमोक्रेसी है पार्लिमानी नज़ाम हकूमत है तो हमने बरतानिया से या और जो है वेस्टर्न कंट्रीज़ उन हमने ये बात ली कि जी वहाँ पर भी उनकी जमहूरीत में भी ये जो है वो बुनियादी हक होता है हर शहरी का हर पोलिटिकल पार्टी का कि वो पुअमन एहत करे और अपना एहत रिकॉर्ड करवाए तो लेकिन हमें यह भी महलूज़ ख़ातर रखना चाहिए कि उनकी जमहूरीत को उनके जमहूरी रवैयों को उनके डेमोक्रेटिक नॉर्म्स को उनको तकरीबन कई सौ साल हो गए हैं और अवाम भी जो है वो एजुकेटेड है वो एक लकीर जब खींच देते हैं तो अवाम जो है उस लकीर को क्रॉस नहीं करती हमारे यहाँ जो है मदारी जब इनका कोई जब ये एहताज करते हैं और हुकूमत के का, मतलब कानों पर जूं तक नहीं रेंगती तो फिर ये उस एहतजाज को पुरतद बनाते हैं फिर जो है ये सुप्रीम कोर्ट पर भी चढ़ाई करते हैं फिर सुप्रीम कोर्ट की दीवारों पर शलवारें जो हैं वो लटकाते हैं फिर जो है ये पीटीवी पे हमला करते हैं पीटीवी की इमारत के अंदर घुस जाते हैं ताकि हुकूमत को किसी तरह जो है वो इस बात पे मजबूर किया जाए कि हमारे जायज़ और नाजायज़ मुतालबात को जो है वो तस्लीम करें तो हमारे यहाँ जो है एहत का ये हाल है लेकिन वहाँ पे अगर अगर हकूमत ने एक लाइन क्रॉस कर दी तो कोई भी सिटीज़न जो है वो उस लाइन को क्रॉस नहीं करता और अगर जो करॉस करता है तो वो बिफोर द लॉ जो है वो कानून के सामने जो है वो जवाबदेह होता है अब जो है वो लंदन राइट्स हुए थे तो मैं गालबन उस वक्त लंदन में ही मौजूद था और जहाँ से ये राइट्स शुरू हुए थे मैं बिल्कुल वहीं पे मौजूद था टोटनम में टोटनम पुलिस स्टेशन के बिल्कुल सामने से जो है ये, ये मतलब राइट्स का जो है वो आगाज़ हुआ था लेकिन राइट्स के बाद जो है वो जो कलपरेट्स थे जो इस चीज़ के जिम्मेदार थे उनको जो है वो उन्होंने फोटेज़ की मदद से सी और जो हेलीकॉप्टर के ज़रिए उन्होंने कैमरों से जो तस्वीरें खींची थी उस उनकी मदद से उन्होंने तमाम जो है ज़िम्मेदारान को कानून के सामने वो लेके आए और उनको जो है वो सख्त सज़ाएँ दी तो राइट्स उन मुल्कों में भी हो जाते हैं लेकिन उनके बाद जो है वो उनका रवैया और उनके अदालतों का रवैया वो और किस्म का होता है हमारे यहाँ मोहतरमा बेनज़ीर भुटो शहीद हुई अवाम का इतना अरबों रुपये का नुकसान हो गया कोई पुराने हाल नहीं कायदे कौम यूँ दो हज़ार चौदह में धरना दे के एक सौ छब्बीस दिन बैठे रहे कारोबारी तबके का सत्यानाश हो गया कारोबारों के जनाव जी बेड़ा गर्क हो गया कोई पुराने हाल नहीं हुकूमत ना कम्पलसेट करती है और ना जो है वो किसी किस्म की जो है वो बिज़नेस मैन को कोई मदद फराहम की जाती है तो मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है कि बेशक ये आईने पाकिस्तान में दर्ज है लेकिन आपको जो है वो बाईस करोड़ ये आवाम का मुल्क है मेरी भी ज़िम्मेदारी है आपकी भी ज़िम्मेदारी है कि हमें कम अज़ कम सुप्रीम कोर्ट को ही चाहिए कि कम अज़ कम पंद्रह साल तक जो है एहत किसी भी किस्म के इस तरह के एहत और लॉन्ग मार्च और धरनों पे जो है वो पाबंदी लगाई जाए हाँ अगर किसी ने कोई पूरा मन एहताज करना है तो वो किसी पार्क और ग्राउंड में जो है वो बंदे इकट्ठे करके स्पीचेस करके अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकता है इस तरह सड़कें ब्लॉक करना रस्ते ब्लॉक करना कारोबारों में रुकावट पैदा करना दफातर में जाने वालों के लिए रुकावट पैदा करना स्कूलों में जाने के लिए कॉलेजेज हॉस्पिटल में जाने वालों के लिए रुकावटें पैदा करना इस पर जो है वो पंद्रह साल तक जो है पाबंदी लगानी चाहिए हमें जो है वो सोलूशन हम जो है वो पॉजिटिव और कंस्ट्रक्टिव गुफगू करते हैं कि हमें अब सोलूशनस की तरफ जाना चाहिए बहुत से मदारी जो हैं वो रात को बैठ जाते हैं मदारी लगा के और जनाब जी वो आपको ये बताते हैं कि आपका जमुरी और आयनी इनका जो हक है कि ये पूरा मन एहताज करे लेकिन भाई ये पूरा मन एहताज नहीं रहता और पाकिस्तान में अगर कोई इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज़म कर रहा है तो वो ये डाटा निकाले कि पाकिस्तान में धरनों की मद में कितना जो है वो पाकिस्तान का नुकसान हुआ अरबों और खरबों रुपों का जो है वो नुकसान इन धरनों की वजह से पाकिस्तानी अवाम जो है वो बर्दाश्त कर सकी हम जो है वो अब इस सिचुएशन में इस क्रिटिकल सिचुएशन में है, है कि अब हम और ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते हम पहले ही जो है वो हमारी इकोनॉमी जो है वो वेंटिलेटर पर है हम इसको अफोर्ड नहीं कर सकते और सुप्रीम कोर्ट और एस्टेब्लिशमेंट को चाहिए कि इसका जो है वो सोलूशन निकालें और पाबंदी लगाएं कि कोई भी जमात जो है वो कम अज कम पंद्रह साल तक इस पर पाबंदी लगाएं कि कोई भी जमात वो लॉन्ग मार्च और धरने और एहतजाज इस तरह का जो है वो पंद्रह साल तक उस पर बैन है कोई नहीं कर सकता उसकी वजह यह है कि हमारे यहाँ एहतजाज की इजाज़त देना बेशक जो है वो आने पाकिस्तान देता है लेकिन इसको जो है वो कम अज़ कम इसको जहाँ पे आपने इतने जो है वो एक से लेके आर्टिकल एक से लेके चालीस तक जो है वो मतल किए हुए हैं उस पर अमल दरामद नहीं होता क्योंकि उनका तल्लक बरह रास्त आवाम के साथ है तो इस एक आर्टिकल को भी जो है वो कम अज़ कम मतल करें और इसको जो है वो पोस्पोंड करें ताकि कोई भी जमात खवा व सियासी या खॉब मजहबी है वो किसी किस्म का कोई जो है वो एहतजाज ना कर सके ताकि पाकिस्तान की तरक्की में रुकावट ना डाल सकें अब हमारे यहाँ जो है वो एहताज की इजाज़त देना वो यही है मेरा लफ्ज़ जो है वो गलत हो सकते हैं मतलब थोड़े हार्श हो सकते हैं लेकिन बात जो है वो दुरुस्त है और इस पर जो है वो हमें सोचना चाहिए और कंस्ट्रकटिव इसको लेना चाहिए इस पर पाबंदी लगानी चाहिए कि कोई भी जमात जो है वो इस तरह एहतजाज नहीं कर सकती क्योंकि ये बांदर के हाथ में माचिस देने वाली बात है या बांदर के हाथ में उस तरह देने वाले की बात है वो अपनी जो है वो सर जो है वो अपना जो है वो ज़ख़्मी कर लेगा और यही हाल जो है वो हमारे मतलब जमहूरीत का इनको पता नहीं है इनको जमूरीत का शौर नहीं है वैसे भी अवाम के पास भी इतना जो है वो आ, उनकी जो जहनी पुख्तगी है वो उस मुकाम पर नहीं है कि जिस तरह जो है वो वेस्टर्न कंट्रीज़ में लोगों की है और वो एहताज करते हैं वो और पुरा एहत करते हैं तो 22 करोड़ लोगों को चाहिए कि वो आज जो है वो अपने आने वाले कल के है जो है वो आज आवाज़ जो है वो बुलंद करें और कहें कि हमें इस तरह के एहतजाज नहीं चाहिए और इन एहतजाज का जो है इन एहतजाजों का इन प्रोटेस्ट का जो है वो बाइकॉट करें यूके में भी प्रोटेस्ट होते हैं अमेरिका में प्रोटेस्ट होते हैं कैनेडा में प्रोटेस्ट होते हैं लेकिन वो बड़े महजब तरीके के साथ वो मैंने वहाँ पर जो है वो प्रोटेस्ट देखे हैं मगरी में मैंने प्रोटेस्ट देखे हैं कि अगर प्रोटेस्ट हो रहा है एक मतलब रैली जा रही है तो वो जो है वो ट्रैफिक को भी जो है वो ब्लॉक नहीं करते एक तरफ से ट्रैफिक भी चल रही है और एक तरफ से जो वो लाइन में दो तीन लाइनों में वो बड़े हाथ में जो है वो कतबे उठा के उन पर जो स्लोगन्स लिखे होते हैं वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं लेकिन हमारे यहाँ ये रवाज नहीं है हम अपनी बात मनवाने के लिए हटदर्मी और ज़िद्द और अना की तस्कीन के लिए हम ज्यादा से ज़्यादा इसको कोशिश करते हैं कि इसको पुरतद करें और वायलेंस का आंसर जो है इस एहतजाज में लेके आए ताकि हमारी जो है वो बात सुनी जाए और गवर्नमेंट जो है वो घुटने टेकने पर मजबूर हो जाए क्योंकि हमारा मंशा ये नहीं होता कि हम एहत को रिकॉर्ड करवाएँ हमारे मनशा और मकसद ये होता है कि हम गवर्नमेंट को जो है वो अपने मुतालबात मानने पर मजबूर करें तो अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी ना सिर हो इस पर जो है वो सीरियसली सीरियसलीम को भी सोचना चाहिए और आज अपने आने वाले कल के लिए हमें जो है वो आवाज़ उठानी चाहिए कि हमें इस तरह के एहताज़ हमें नहीं चाहिए हमें इस तरह के लॉन्ग मार्च नहीं चाहिए